Hello students, today I am going to teach Python function. As you can see, I have written over here, this is Python function. And in Python function, today I am going to teach one very important function, that is encapsulation. You know that like Java, when I was teaching that, in Java also we have few functionalities like abstraction, encapsulation, polymorphism, inheritance. These are the few concepts which are object oriented and which are there in Java also, Python also. So I have already explained you about these things. So now I am going to tell in Python. This will be new because in Java the code were too much, but here we will see the code is restricted to few lines. So what are Python functions? You can see functions are the backbone of organized and efficient code in Python. Python का backbone है ये. Here we will explore their syntax, parameter handling, return values and variable scope. तो हम जब program लिखते हैं तो हमें उसका syntax देखना होता है, parameter handling मैंने आपको बताया है कि bracket के अंदर कोई भी हम method लिखते हैं तो bracket के अंदर जो value हम assign करते हैं उसे parameter बोलते हैं और हम उसे parameter passing भी बोलते हैं. रिटर्न वैल्यू, फिर वो कोई वैल्यू रिटर्न करता है. और वेरिएबल स्कोप मीन्स वेदर इट इज अ लोकल वेरिएबल और वेदर इट इज अ ग्लोबल वेरिएबल. फ्रॉम बीइंग कॉन्सेप्ट टू एडवांस टेक्निक लाइक क्लोजर एंड डेकोरेटर्स. पाइथन क्या है? पाइथन बेसिक भी है, पाइथन एडवांस भी है. सो बेसिक कहाँ है? जब हम इसे क्लास 11 12 में पढ़ते हैं, और एडवांस जब इसे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में यूज करते हैं. Along the way, we will also introduce versatile functions like range, powerful functions such as argument and quacks for flexible parameter handling. ये quacks जो है, ये एक नया है जो हमने नहीं देखा. It is a new function जो हम पहली बार देख रहे हैं. तो ये flexible parameter handling के लिए. Python function का syntax, argument and return value in Python. Python function global and local scope variable हमने ये दोनों वेरिएबल देखा है कि लोकल वेरिएबल का क्या रेस्ट्रिक्शन है और ग्लोबल वेरिएबल का क्या रेस्ट्रिक्शन है. यूज ऑफ पास स्टेटमेंट इन फंक्शन. पासिंग आर्गुमेंट हम जब यूज करते हैं तो उसका क्या यूज है. रिटर्न स्टेटमेंट इन पाइथन इन फंक्शन. रिटर्न स्टेटमेंट इन पाइथन. रिटर्न स्टेटमेंट का क्या यूज है. पाइथन रेंज फंक्शन का क्या यूज है. रेंज हम जब कुछ स्पेसिफाई करना चाहते हैं, जब हम कुछ रेंज देना चाहते हैं, वहाँ पे हम रेंज फंक्शन यूज करते हैं. आर्ग्यूमेंट एंड क्वैक्स फंक्शन इन पाइथन. तो ये ARGS मतलब आर्ग्यूमेंट ही होता है, KW आर्ग्यूमेंट. पाइथन क्लोजर्स. क्लोजर्स हमने पढ़ा था पैरेंथेसिस के बारे में, बिग ब्रैकेट, मिडिल ब्रैकेट, स्मॉल ब्रैकेट. तो कहाँ कहाँ हमें कौन कौन से ब्रैकेट यूज करते हैं, दैट ऑल्सो मैटर्स. बिकॉज यहाँ पे भी हम गोडमास पढ़ते हैं कि गोडमास रूल के अकॉर्डिंग हमारा कोड एग्जीक्यूट करता है. फिर हम पोस्टफिक्स, प्रीफिक्स ऑपरेटर्स पढ़ते हैं और हम प्रीसीडिंग ऑफ ऑपरेटर्स पढ़ते हैं कि किस अकॉर्डिंग हमारा ऑपरेटर्स एग्जीक्यूट होगा, हमारे मैथमेटिकल फंक्शंस एग्जीक्यूट होगा. पाइथन सेल्फ और डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट. और फिर पाइथन अपने से कुछ डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट भी लेता है. डेकोरेटर्स इन पाइथन. पाइथन में कुछ डेकोरेटर्स हैं जो प्रोग्राम को डेकोरेट करते हैं और उसको एग्जीक्यूट करने में हेल्प करते हैं. Python closer. Now we have Python closer. Then we have map function, filter function, reduce function and lambda function. Python के ऊपर concept कौन कौन से हैं? Python के ऊपर concept है जो हमने पहले दूसरे प्रोग्रामिंग में देखे थे, जो inheritance, encapsulation, polymorphism, abstract classes, iterators. Iterators means Python कितनी बार repeat होता है. Python classes and objects. Polymorphism, inheritance, abstract, encapsulation and iterators. Encapsulation in Python. Encapsulation क्या है? One of the fundamental concept in object-oriented programming. ये हम जानते हैं कि object-oriented programming का बहुत important part है. ये क्या करता है? Idea of wrapping data and method that work on a data within one unit. जब हम data और method को एक ही unit पर wrap कर देते हैं, तो हम उस concept को encapsulation बोलते हैं. This put restriction on accessing variables and method directly and can prevent the accidental modification of data.
कैलकुलेशन का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, रेस्ट्रिक्शन लगाना वेरिएबल्स में। तो हम इसके लिए एक्सेस स्पेसिफायर का यूज करते हैं। हमारे पास कुछ एक्सेस स्पेसिफायर है, पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड, पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड मॉडिफायर। तो हम उनको यूज करके हम बताते हैं कि प्रोटेक्टेड का यूज करने से हम क्या कितने क्लास कौन सी क्लास को रेस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। पब्लिक जब हम लगाते हैं तो वो एक्सेसिबल हो जाता है, उसको कोई भी वेरिएबल एक्सेस कर सकता है। एंड डायरेक्टली कैन प्रिवेंट द एक्सीडेंटल मॉडिफिकेशन ऑफ डेटा। और जब हम लगा देते हैं ये तो कोई उसको मॉडिफाई नहीं कर सकता। यहाँ पे क्या होता है कोड में, वेन एवर वी यूज टू राइट एनी कोड, तो इफ समबडी मॉडिफाई द कोड देन उसकी एक्चुअल प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है। तो वेन वी पुट एक्सेस स्पेसिफायर तो ये लिमिटेशन हो जाता है। टू प्रिवेंट एक्सीडेंटल चेंज एन ऑब्जेक्ट वेरिएबल कैन ओनली बी चेंज बाय एन ऑब्जेक्ट मेथड। दोस टाइप ऑफ वेरिएबल आर नोन एज प्राइवेट वेरिएबल। मतलब प्राइवेट अगर हमने डिक्लेयर कर दिया तो ऑब्जेक्ट वेरिएबल ऑब्जेक्ट मेथड से ही चेंज होगा। व्हाट इज अ क्लास, हमने पढ़ा है क्लास नेम स्पेस। तो क्लास क्या है, इज एन एग्जांपल ऑफ इनकैप्सुलेशन। एड इट इनकैप्सुलेट ऑल द डेटा दैट इज अ मेंबर फंक्शन वेरिएबल। इनकैप्सुलेट मींस अपने अंदर, इनकैप्सुलेशन मींस क्लास एक कॉम्बिनेशन है मेंबर फंक्शन और वेरिएबल। कंसीडर अ रियल लाइफ एग्जांपल ऑफ इनकैप्सुलेशन। जैसे इनकैप्सुलेशन का एक रियल लाइफ एग्जांपल है कि किसी कंपनी में बहुत सारे सेक्टर्स हैं, जैसे अकाउंट सेक्शन, फाइनेंस सेक्शन, सेल सेक्शन। तो फाइनेंस सेक्शन हैंडल करता है सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और उसका डेटा को रिकॉर्ड करता है। वैसे ही सेल सेक्शन हैंडल करता है सारा सेल्स रिलेटेड एक्टिविटी और उसका रिकॉर्ड रखता है। अगर कभी ये सिचुएशन अराइज हो जाती है कि ड्यू टू सम रीजन फाइनेंशियल सेक्शन को सेल्स का सारा डेटा चाहिए, तो वो क्या करेगा, तो ही इज नॉट अलाउड टू डायरेक्टली एक्सेस द डेटा ऑफ द सेल्स। डायरेक्टली उसको परमिशन नहीं है, तो पहले सेल्स के किसी ऑफिसर से कॉन्टेक्ट करेगा एंड देन रिक्वेस्ट हिम टू गिव द पार्टिकुलर डेटा। दिस इज वॉट इनकैप्सुलेशन इज। ये इनकैप्सुलेशन करता है कि हम, जैसे इनकैप्सुलेशन है कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट मेथड्स एंड क्लासेस, तो लेकिन सबका काम अलग अलग है। और अगर हमें दूसरे क्लास का डेटा चाहिए तो हमें उसे रिक्वेस्ट करना पड़ेगा। हियर द डेटा ऑफ द सेल सेक्शन एंड द एम्प्लॉय कैन मैनिपुलेट देम आर रैप्ड अंडर अ सिंगल नेम सेल सेक्शन। यहाँ पे क्या हो सकता है कि सेल सेक्शन का डेटा एंड एम्प्लॉय का डेटा मैनिपुलेट हो सकता है, और रैप मतलब एक जगह उसको फिक्स कर देना। रैपिंग टेस्ट क्या होता है, रैपिंग टेस्ट मतलब सेल के विड्थ के अकॉर्डिंग डेटा को एडजस्ट करना, इसको रैपिंग टेस्ट। यूजिंग इनकैप्सुलेशन आल्सो हाइड द डेटा। इनकैप्सुलेशन से हम जो डेटा को प्रेजेंट नहीं करना चाहते हैं उसको हाइड भी कर सकते हैं। In this example, the data of a section like sales, finance, or accounts are hidden from any other section. तो encapsulation का use करके हम sales, finance और account के detail को hide कर सकते हैं दूसरे section से। Protected member. Protected member क्या करता है? Are those member of the class that cannot be accessed outside of the class. ये वैसे member हैं जो class के बाहर access नहीं हो सकते। पर कैन बी एक्सेस फ्रॉम विद इन द क्लास, लेकिन हम उसको क्लास के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे प्रोग्राम है इनकैप्सुलेशन का, सबसे पहले हम एक बेस क्लास बनाएंगे। हमने इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट करा है, बेस क्लास डिराइव क्लास। बेस क्लास सपोज कोई, जैसे बेस क्लास डिराइव क्लास में हम पेरेंट चाइल्ड का रिलेशन समझ सकते हैं, जैसे ग्रैंड पेरेंट पेरेंट्स, वैसे ही बेस क्लास विल बी ग्रैंड पेरेंट्स। तो वी हैव अ बेस क्लास, क्लास बेस। वी विल डिफाइन द इनिशियल इनिशियल वेरिएबल एंड वी विल इनिशियलाइज, दिस इज अ पैरामीटर, सेल्फ इज अ पैरामीटर। प्रोटेक्टेड मेंबर, हम यहाँ पे प्रोटेक्टेड एक्सेस स्पेसिफायर लगाएंगे। सेल्फ डॉट ए इक्वल्स टू टू, हमने एक वेरिएबल इनिशियलाइज किया टू। क्रिएटिंग अ डिराइव क्लास, अब हम एक डिराइव क्लास बनाएंगे, क्लास डिराइव बेस। डिराइव बीनीथ सेल्फ, कॉलिंग कंस्ट्रक्टर ऑफ बेस क्लास। जब भी हम कंस्ट्रक्टर बनाते हैं, व्हाट इज अ कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्टर इज यूज्ड टू कॉल अ क्लास। तो हम उसको कॉल करते हैं बेस क्लास, बेस डॉट इनिट सेल्फ।
प्रिंट करेंगे कॉलिंग प्रोटेक्टेड मेंबर और बेस क्लास। बेस क्लास के प्रोटेक्टेड मेंबर को हमें कॉल करना है, तो हमने यहाँ पे कॉल किया सेल्फ डॉट ए। कॉल करने का तरीका है यूजिंग रेफरेंस ऑपरेटर। हमने यहाँ पे जब लिखा सेल्फ डॉट ए मीन्स हमने इसे कॉल किया। मॉडिफाई द प्रोटेक्टेड वेरिएबल, अभी हमें प्रोटेक्टेड वेरिएबल को मॉडिफाई करना है। तो सेल्फ डॉट ए इक्वल्स टू 3, जो पहले 2 था, सेल्फ डॉट ए 2 था, उसे मॉडिफाई करके हमने 3 कर दिया। अब हम उसे प्रिंट करेंगे कॉलिंग मॉडिफाइड प्रोटेक्टेड मेंबर आउटसाइड क्लास, मतलब इस सेल्फ डॉट ए, अभी हमने उसे कॉल किया। ऑब्जेक्ट 1 इक्वल्स टू डिराइव, दिस इज अ मेथड। ऑब्जेक्ट 2 इक्वल्स टू बेस, ये डिराइव क्लास को कॉल करेगा, ये बेस क्लास को कॉल करेगा। इसका मतलब ही होता है मेथड कॉल। कॉलिंग प्रोटेक्टेड मेंबर कैन बी एक्सेस बट शुड नॉट बी डन ड्यू टू कन्वेंशन। फिर प्रिंट कराएंगे एक्सेसिंग प्रोटेक्टेड मेंबर ऑफ द ऑब्जेक्ट कोलोन डबल कोट्स कॉमा ऑब्जेक्ट 1 डॉट ए। ऑब्जेक्ट 1 में जो है, ऑब्जेक्ट 1 में क्या है, डिराइव क्लास। फिर यहाँ पे ऑब्जेक्ट 2 डॉट ए। इस तरह से हम क्या करेंगे, हम इनकैप्सुलेशन, मतलब हम किसी ऐसे क्लास जिसमें 2-3 क्लास है उसमें से किसी एक पार्टिकुलर क्लास को कॉल करेंगे। जैसे यहाँ पे पहले हम डिराइव क्लास को कॉल करते हैं, फिर हम बेस क्लास को कॉल करते हैं। तो अगर हम सेपरेटली किसी पार्टिकुलर क्लास को कॉल करना चाहते हैं तो हमें प्रोटेक्टेड एक्सेस स्पेसिफायर लगाना होगा, और उस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं इनकैप्सुलेशन। सो आई होप यू विल अंडरस्टैंड। सो फॉर फर्दर वीडियोज प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू। Yeah.